अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। जैसे कि सर्दियों का मौसम शुरू होने वाला है तो इसमें बच्चों को जो है खांसी और फ्लू और कोल्ड होता रहता है। तो उसके लिए कुछ दवाएं तो हम देते ही हैं बच्चों को, लेकिन घर में भी कुछ ऐसी चीज़ें काढ़ा वगैरह कुछ बना के हम उनको पिला सकते हैं जिनसे उनको जल्दी फ़ायदा होगा। तो ऐसी 3 रेसिपीज़ मैं आपको बता रही हूँ, 3 डिफरेंट होम रेमेडीज़ हैं बच्चों के लिए। उसके लिए जो चीज़ें चाहिए हैं वो मैं पहले आपको बता देती हूँ। सौंफ चाहिए होगी, खसखस या पुस्त के बीज कहते हैं उसको, और ये काली जो किशमिश है वो लेंगे हम, और लौंग। ये 4 चीज़ों से हम 3 डिफरेंट चीज़ें बना सकते हैं। अगर किसी बच्चे को ज़ुकाम और खांसी वगैरह है तो उसके लिए हम काढ़ा बनाएंगे पहले। अगर बच्चा जो है छोटा है, मतलब 40 दिन का है या 40 दिन से कुछ महीनों तक का बच्चा है, तो उसके लिए हम 2 किशमिश लेंगे और ये आधा चम्मच सौंफ का है। ये बस इतना सा हम लेंगे और इसको पानी में डाल के इसको बॉईल करेंगे। अगर बच्चा जो है 40 दिन से लेके कुछ महीनों तक का है, ठीक है। ये 1 गिलास पानी का लिया है, इसमें हमने 2 किशमिश डाल दी और ये थोड़ी सी सौंफ डाल देंगे अब हम इसमें, ठीक है। आधे आधे चम्मच से भी कम है। और अगर जो है बच्चा थोड़ा बड़ा है, 6 महीने से लेकर 2 साल तक का बच्चा है, तो आप 3-4 किशमिश और ऐड कर लें इसमें, और आधा चम्मच जो है सौंफ का और ऐड कर देंगे इसमें, और फिर इसको जो है हम बॉईल करने के लिए रख देंगे। ये इसको अब मीडियम आंच पे हम बॉईल करने के लिए रखेंगे जब तक कि ये जो है 1 गिलास से आधा गिलास हो जाए। अब अगर कोई बच्चा है जिसको बहुत ज़्यादा ज़ुकाम है और जो है वो सो नहीं पा रहा है सही से, तो आप इसी काढ़े में जो है चौथाई चम्मच जो है वो खसखस डाल के उसको भी बॉईल कर सकते हैं। उससे बच्चे को नींद अच्छे तरीके से आ जाएगी। अगर वो सो नहीं पा रहा है तो आप उसमें खसखस भी ऐड कर दें। ये देखें, ये चौथाई चम्मच खसखस है, ये अब हम इसमें ऐड करेंगे और उसको भी थोड़ी देर बॉईल करेंगे और उसके बाद इसको छान लेंगे। अब ये जो है तकरीबन 1 गिलास से आधा गिलास हो गया है, तो इसको मैंने छान लिया है गिलास में, ये देखें। और जो मसाला है ऊपर जो, उसको भी आप चम्मच की मदद से प्रेस करके सही तरीके से इसको छान लेंगे पानी को। अब इसको ज़रा नॉर्मल टेम्परेचर पे आने दें, मतलब बिल्कुल ही ठंडा ना हो जाए, हल्का हल्का गर्म हो, तब आप उसको पिलाएंगे। अगर बच्चा 40 दिन तक का है तो आप उसको इतना लेके 3 बार पिलाएंगे दिन में। और अगर बच्चा 40 दिन से बड़ा है और कुछ महीनों का है तो आप फिर उसको 1 चम्मच जो है भर के दिन में 3 मरतबा पिलाएंगे, ठीक है। इतना 40 दिन से ऊपर। और अगर बच्चा जो है 1 साल से 2 साल का है या थोड़ा और बड़ा है तो आप उसको ये वाला काढ़ा दिन में चौथाई कप 3 बार पिलाएं। बना के रख दें एक बार और फिर चौथाई चौथाई कप दिन में 3 बार करके पिलाएं। अब किसी बच्चे को अगर खांसी है बहुत ज़्यादा और खांसी ख़त्म नहीं हो रही, तो हम 1 अदद लौंग लेंगे और उसको तवे पे रख के पकाएंगे। थोड़ी देर के लिए आप उसको पकाएंगे तो इसका रंग चेंज हो जाएगा, ब्राउन से वाइट हो जाएगा, ठीक है, सफ़ेद रंग हो जाएगा। अब देखें, इसने अपना रंग चेंज कर लिया और बिल्कुल सफ़ेद हो रहा है। तो अब हम इसको निकाल लेंगे। ये प्लेट पे रख के हम इसको चम्मच की मदद से हम इसको पीस लेंगे। अब मैं आपको दिखाती हूँ कैसे करना है।
ये इस तरह से प्रेस करेंगे आप इसको तो ये बिल्कुल पाउडर हो जाएगा। ठीक है, ये देखें। अब ये पाउडर हो गया है तो उसका थोड़ा सा एक चुटकी हम उठा के चम्मच में डालेंगे और इसमें थोड़ा सा पानी, या फिर अगर कोई बच्चा ब्रेस्ट फीड पे है तो फिर दूध जो है वो उसमें डाल के थोड़ा सा, और फिर उसको इस तरह से मिक्स करके आप पिला देंगे बच्चे को। ये आप दिन में 1 से 2 मरतबा कर सकते हैं। पूरा जो 1 लौंग का पूरा पाउडर एक मरतबा में नहीं देना है, थोड़ा सा बस इतना सा उठा के एक मरतबा पिलाना है, और फिर आप दूसरी मरतबा भी दे सकते हैं उसको। ये जो है 40 दिन तक के बच्चे के लिए है। अगर उसको ज़ुकाम है और सही नहीं हो रहा है तो ये डार्क या काली किशमिश जो है इसको भी आप तवे पे रख के थोड़ी देर के लिए पकाएंगी तो ये बिल्कुल फूल जाएगी। तो उसके बाद हम इसको थोड़ी देर पकाने के बाद जब फूल जाए तो आप उसको चम्मच में निकाल लें। ये मैं एक साथ ही वीडियो बना रही थी तो मैंने दोनों एक साथ ही पका लिए हैं, इसलिए आपको दोनों चीज़ें एक साथ दिख रही हैं, लेकिन आपने सिर्फ किशमिश लेना है अगर बच्चे को ज़ुकाम है तो। अब ये फूल गई है तो इसको हम चम्मच में उठा लेंगे। ये अब इसको जो है हम प्रेस करके अच्छे तरीके से, थोड़ी सी गर्म है और थोड़ा सा नॉर्मल हो जाए तो फिर उसको हम प्रेस कर लेंगे। जैसे हमने लौंग को पीस लिया था चम्मच की मदद से, आप इसको हाथ की मदद से ही, फिंगर की मदद से ही थोड़ा सा मैश कर लेंगे, और फिर इसमें पानी या फिर जो है दूध डाल के थोड़ा सा और बच्चे को पिलाएंगे तो उसका ज़ुकाम जल्दी ठीक हो जाएगा। ये इस तरह से हम इसको मैश कर लेंगे और फिर इसमें दूध या फिर पानी ऐड करेंगे थोड़ा सा। ये इतना पानी या फिर इतना ही दूध आप ऐड कर सकते हैं। उसको इसमें सही तरीके से मिक्स करके फिर आप इसका जो है छिलका वो अलग कर लें, और जो है पानी जो है वो आप बच्चे को पिला दें। या आप दिन में 2 मरतबा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। वीडियो देखने का शुक्रिया। आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा ताकि दूसरों को भी फ़ायदा हो सके। थैंक यू। अल्लाह हाफ़िज़।